और एम्बुलेंस कैसे बोलती है? एम्बुलेंस ई उई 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 कर दो। हाँ, अब सिद्धू होता है कि सिद्धू एम्बुलेंस कैसे बोलती है? ये देखो क्या कर रहा है गधा। Ama, ama. सिद्धू। शानू इधर आ, शानू इधर आ, शानू है शानू इधर आ। ये देखो फोटो आ रहा है, वीडियो आ रहा है तुम्हारा, ये देखो। तुम मेरी तुम क्या कर रही हो? नोजी पूछ रही हो क्या? ए पक। अच्छा शायद सिद्धू बोलते भग साले। अच्छा शानू, शानू बोलते भग साले, भग साले। हैं? क्या बोल रहे हो? ये देखो तुम्हारा फोटो वीडियो आ रहा है। क्या बोल रहे हो तुम? ये देखो शानू। और कहाँ घूमने जा रहे हो? तुम कहाँ घूमने जा रही हो? और गोवा में क्या करोगी? छप करोगी?